साड़ी ख्वाहिश है ड्राइवरी बनने आते। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से टाइट हो, खुश हो, तकड़े राजी हो? ट्रैक्टर अलगाजी 2002 मॉडल रूटीवेटर 48 फाले वाला माशाल्लाह, क्या ही बात है। सारे चैनल को लाइक और शेयर करे सो, सब्सक्राइब ज़रूर करे सो, क्योंकि रोज़ाना की नवी वीडियो आती रहे। वैसे ये देखो ट्रैक्टर को, देखो क्या ही बात है। बहुत झिक्का मॉडल है भैया। भैया संगा दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से टाइट खुश हो? हाँ, सेल पई ही थी गो ड्राइवर होनी हटेंदे पेंसिल, क्योंकि रूटर दे फाले ना तुरटन। समझदार ड्राइवर है भैया। अठताली फाले वाला रूटर है भैया। चंगी भैया संगा ठीक ठाक हो? तो भैया से टाइट हो, खुश हो। खंभे ते तलो गड्डी टपी में ड्राइवर दी बिल चेक करो। हाँ खंभे ते तलो, वाह भाई वाह। बिजली ना तारा पिया उतो, ड्राइवर दी हिम्मत है तारा तलो ट्रैक्टर टपाई में दे। हाँ क्या करें आकड़े भैया जट आके तार को ऊंचा करना पे। ड्राइवर खज्जल खुआर होने ना। हाँ वट्टे पानी दे बालो वट्टे चुन गए ने। ड्राइवर के वट्टे चुन गिनो मेरी गड्डी को अड़दन, क्योंकि फल हैं दे विच किड़वा मचन। ये सीधा थिया में ट्रैक्टर होन। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। निके निके छुआर बदन ते नाल ले दे, टायर लेंदे पन पिछो। ए छोरे घटा गन बाला, पर छोरे घटा गन। ए दे गिनो उडो धूड़े पई ड्राइवर को मंडियां दी धूड़। ए दे गिनो ए बड़ी धूड़े ए गन। साड़ी ख्वाहिश है ड्राइवरी बनने आते। क्या ये बात है। उठी वञो तो, उठी वञो तो भैया संगा ठीक ठाक हो? तो भैया से टाइट है। भाई वाह, वाह भाई वाह, क्या ही बात है। ड्राइवर मत खंभे तो तलो गड्डी टपाई में दे। वत धूड़ ट्रैक्टर पहुंच गए ते ना ट्रैक्टर दा बच्चे ना ड्राइवर दा बच्चे। ये धूड़ पिछो छुआर वदन ते निके निके ने उठ।
ड्राइवर को धूड़ पिनी वधी है, ड्राइवर को धूड़ पिनी वधी है। एक गैन पिछो छोरे उड़े इन्हें हकला दे बने वट्टे चुनदा बदे जाना चुन वे चुन वट्टे शाला चिरक तक जिमें धूड़ ट्रैक्टर वाल पहुँच गए। अज तो ना ड्राइवर बची ना गड्डी वाला गड्डी का रेडिएटर बची सर्विस दुआएं दी थी सी रेडिएटर बंदे का बंद थी सी ते गड्डी का बंद थी सी। साडे चैनल को लाइक और शेयर करे सो रोजाना की नवी वीडियो आती रहे सी। वट्टे कूड़ पाए हा साढ़े ड्राइवर दी ख्वाहिश आई। हाँ अल्लाह बंदा ए जी धूड़ है मरण दम्मा थी दे एडे अगैन